हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। तो देखिए, आप सभी के लिए बनाए हैं हमने करेले। और आप रील देख देख के जो है ना थक गए होंगे, तो आइए और खाइए करेले की सब्जी। कितनी बेहतरीन और कितनी बढ़िया, देख सकते हैं कितना एक एक पीस रखा हुआ है, बढ़िया। और कोई भी कड़वा नहीं है, बहुत ही स्वादिष्ट है। क्योंकि हमें पता है, हमने बनाए हैं, इसलिए ये सब्ज़ी जो है ना बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही स्वादिष्ट है। और किस किस को खाने हैं लाइक कमेंट जरूर बताएं। ओके, बाय बाय, टाटा, टन टनैन।